तो गाइस आज हम क्लेम करने वाले हैं फैक्ट्री, वो भी मोस्टर ट्रक और इस एयर ड्रॉप की मदद से। तो गाइस सबसे पहले हम एयर ड्रॉप को फेंक देते हैं, मोस्टर ट्रक के नीचे फेंक दिया मैंने। और गाइस अभी वेट करते हैं एयर ड्रॉप का आने का, जिससे गाइस जैसे ही एयर ड्रॉप आएगा हम लोग मोस्टर ट्रक उड़ के फैक्ट्री के ऊपर चला जाएगा। तो गाइस चलो वेट करते हैं हमारे एयर ड्रॉप के आने का। तो गाइस मैंने ये ट्रिक देखा था वाइट यूट्यूब चैनल पे, जिसमें गाइस एयर ड्रॉप जैसे ही मोस्टर ट्रक में गिरता है और एयर ड्रॉप और मोस्टर गाइस पूरा हवा में उड़ जाता है। तो गाइस हम एयर ड्रॉप देखते हैं, चेक करते हैं कि एयर ड्रॉप आ गया। तो गाइस जल्दी बैठ जाते हैं मोस्टर ट्रक में। ओपी ट्रिक गाइस लास्ट करने पड़े बहुत। तो गाइस बस एयर ड्रॉप आने वाला है, तो गाइस देखते हैं क्या होता है। भाई एलिमिनेट कर दिया भाई साहब कैसे। सपना टूटा है तो दिल कभी जलता है।